نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجیے. حسن اخلاق، اچھا اخلاق، خوبصورت اخلاق، عمدہ اخلاق، جو ہم سب کو اچھا لگتا ہے، جو ہمیں اپنے اندر اپنانا ہے اور جس کے لیے ہمیں کوشش کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ہے، وہ مسنون دعا یاد بھی کرنی ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئینے کو دیکھ کر اپنے لیے مانگا کرتے تھے اور آپ کے طریقے میں ہمارے لیے نمونہ ہے. کیا دعا ہے؟ اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. اے اللہ، جس طرح تو نے میری صورت اچھی بنائی اسی طرح تو میرا اخلاق بھی اچھا بنا دے. اخلاق جس کا روٹ مادہ خا لام قاف ہے، اگر اسے خلق پڑھا جائے تو معنی ہوتا ہے پیدا کرنا، صورت گری کرنا، اور اگر اس کو خلق پڑھا جائے یا خلق پڑھا جائے تو مراد ہوتی ہے عادت، طبیعت، خصلت. اسی مادے سے خلق اگر ہو تو معنی ہوتا ہے پرانا ہونا، بوسیدہ ہونا. ان تین لفظوں میں آپس میں کیا مماثلت ہے؟ خلق پیدائش کے لیے، کسی چیز کو عدم سے وجود میں لانا. خلق عادت اور اس کی ظاہری شکل و صورت. اور بوسیدہ ہونا یا پرانا ہونا کیا معنی رکھتا ہے؟ کہ انسان کی وہ عادات اور انسان کا مزاج جو مسلسل ایک کام کے بعد پختہ ہو جاتا ہے، وہی دراصل اس کی عادت یا اس کا اخلاق بنتا ہے. ہم میں سے ہر شخص خوبصورتی پسند کرتا ہے. شاید دنیا میں کوئی بھی ایسا شخص نہ ملے آپ کو جو یہ کہے کہ مجھے خوبصورت چیز اچھی نہیں لگتی، خواہ وہ کسی کی شکل و صورت میں ہو یا وہ پھولوں میں ہو یا کائنات کی کسی بھی چیز میں جو اس کو نظر آتی ہوں. یہی وجہ ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اپنی ذات اور اپنی شکل و صورت اور اپنے حال حلیے کے بارے میں بہت کانشس ہوتا ہے، یعنی اپنی شکل و صورت کو سجانے اور سنوارنے اور اچھا لگنے اور اچھا نظر آنے کے لیے بہت سی محنت اور کوشش اور مال وغیرہ بھی خرچ کیا جاتا ہے. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ظاہری شکل و صورت جو کہ نظر آتی ہے ہمیں خود بھی آئینہ دیکھنے پر اور دوسروں کو بھی نظر آتی ہے، تو اس میں ہم اپنی صفائی ستھرائی کا خیال بھی رکھتے ہیں، اور پھر صرف صفائی ستھرائی نہیں بلکہ میک اپ بھی، اور پھر لباس، اور صرف اچھا لباس نہیں بلکہ استری شدہ لباس اور اچھی طرح میچنگ لباس، اور اسی طرح ڈائٹ، ایکسرسائز اور بہت سی چیزیں، ان کے بارے میں ہم کانشس ہوتے ہیں. لیکن یاد رکھیے کہ کوئی انسان صرف ظاہری شکل و صورت کی خوبصورتی سے خوبصورت نہیں بنا کرتا. ظاہری خوبصورتی اگرچہ اٹریکٹ کرتی ہے، دوسروں کے لیے کشش کا باعث ہوتی ہے، لیکن انسان کی اصل خوبصورتی اس کی عادات میں ہے، اس کے اخلاق میں ہے، اس کے رویے میں ہے، اس کے معاملات میں ہے، اس کے اس طرز عمل میں ہے وہ جو دوسروں کے ساتھ اختیار کرتا ہے. اور یہ چیز ایک دن میں نہیں بنتی. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ خلق کا معنی ہوتا پرانا ہونا، یعنی عادات کس طرح بنتی ہیں؟ ایک چیز کو بار بار کرنے سے، جب وہ چیزیں ہمارے اندر راسخ ہو جاتی ہیں، جب وہ ہماری پسند و ناپسند کی شکل اختیار کر لیتی ہیں، تو پھر بے اختیار ہم سے صادر ہونے لگتی ہیں.
जो चीजें हमारे नफ्स और हमारी जात और हमारी सोच और हमारे ख्यालात का हिस्सा बन जाती है, फिर उसको जाहिर होने में कुछ देर नहीं लगती। तो गोया अच्छे अखलाक के लिए सिर्फ मस्नूई, आर्टिफिशियल, जाहिरी और वक्ती कोशिशें फायदा न देंगी, जब तक कि हमारा अंदर नहीं संवरता, जब तक ये चीजें अंदर रासिख नहीं होती, जब तक इनकी अंदर बुनियाद नहीं बनती और जब तक हम इनको बार बार करते नहीं रहते। इसीलिए हम देखते हैं कि इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि खुलुक अंदर की एक मुस्तकिल कैफियत का नाम है, यानी वो अखलाक को बाहर की चीज नहीं बताते बल्कि अंदर की चीज बताते हैं कि खुलुक अंदर की एक मुस्तकिल कैफियत का नाम है जिसके मुताबिक हमारे आमाल होते हैं, यानी हमारे रवैये हमारे अंदर की कैफियत के ताबे होते हैं। तो इसमें तो कोई शक नहीं कि अच्छी चीज हर एक को अच्छी लगती है। और आप देखिए कि मुख्तलिफ चीजों का इंसान के अलावा बेहतरीन पहलू, खूबसूरत पहलू क्या होता है। मसलन एक दरख्त की खूबसूरती किस में है? उसकी हरियाली में। अगर दरख्त ग्रीन ना हो, सब्ज ना हो तो कैसा लगता है, लेकिन जब बहार आती है तो यही दरख्त कैसा नजारा पेश करते हैं, बिल्कुल एक मुख्तलिफ। एक फूल की खूबसूरती किस में होती है? सिर्फ उसके रंग में नहीं, उसकी खुशबू में। पानी की खूबसूरती किस में होती है? उसकी रवानी में, या जब वो आइस बन के सड़कों पर फिसलने का जरिया बन जाए, उसकी रवानी में। चलता पानी, बहता पानी हमेशा इंसान को अपनी तरफ खींचता है। कभी समुन्दर के किनारे जाने का इत्तेफाक हुआ होगा, कभी किसी बहते दरिया को देखा होगा, कभी आबशारों को गिरते। तो गोया कोई भी खूबसूरत चीज या किसी भी चीज का खूबसूरत पहलू जो उसका एक मुस्तकिल हिस्सा होता है और वही उसकी खूबसूरती होती, उससे इंसान कभी नहीं उकताता। इसी तरह इंसान की जिंदगी का खूबसूरत तरीन पहलू या इंसानियत का आला तरीन दर्जा उसके अच्छे अखलाक में है, जिससे उसके आसपास वाले लोग कभी भी नहीं उकताते, कभी भी नहीं थकते और वो खिंच खिंच कर उसकी तरफ चलते चले जाते हैं। इसीलिए हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अखलाक के आला तरीन मर्तबे पर थे, आपका क्या हाल था, लोगों का आपके साथ क्या मामला था। दोस्त तो दोस्त, दुश्मन भी आपकी तरफ खींचते चले जाते थे, आपकी तरफ मायल होते थे, आपके करीब आते थे, आपसे दूर नहीं भागते थे। तो हमें ऐसा इंसान बनना है कि जो अल्लाह का महबूब भी हो और बंदों का महबूब भी, जो बंदों के लिए भी अपने अंदर एक कशिश रखता हो, यह नहीं कि उसे देखते ही लोग भाग निकले, क्योंकि बंदों को तो वक्ती तौर पर बंदे बेवकूफ भी बना सकते हैं लेकिन अल्लाह को कोई धोखा नहीं दे सकता। तो बंदों से बढ़कर हमें अपने रब की नजर में खूबसूरत बनना है, और जो अपने रब की नजर में खूबसूरत हो जाता है वो खुद ब खुद बंदों का महबूब हो जाता है, वो फिर सबके लिए खुशी का बायस बन जाता है। हदीस से हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला को बंदे के अंदर जो चीज मतलूब होती है वो अल्लाह का डर, तकवा और अच्छा अखलाक, कि अंदरूनी कैफियत उसकी क्या हो, कि वो अल्लाह से डरता हो, और बैरूनी कैफियत क्या हो, कि उसकी आदत अच्छी हो। तो याद रखिए कि अखलाक सिर्फ दूसरों के साथ अच्छा मामला करने का नाम नहीं, अखलाक खुद अपने अंदर अच्छी आदत, एटिकेट्स, मैनर्स और अच्छे रख रखाव का नाम भी है, यानी खा आप किसी के साथ मामला करें या तन्हाई में हो, अकेले हो, कोई आपको देखने वाला ना हो, तो जब भी आप उसी तरह अच्छे हो। और फिर ये कि आपका मामला सिर्फ बंदों के साथ नहीं, कायनात की बाकी चीजों के साथ भी अच्छा हो, खा आप जानवरों से मामला करें, खा आप पौधों से मामला करें, खा आप जमीन से मामला करें। अच्छे बंदों की सिफत कुरान पाक में क्या बताई गई है, वो इबादुर रहमान अल्लज़ीन यमशून अलल अर्दि हौनन, के रहमान के बंदे जमीन पर आयस्तगी से चलते हैं, वो जमीन को भी उसका हक देते हुए चलते हैं, पांव मार के नहीं चलते, क्योंकि उन्हें मालूम है कि हमारे पांव मारने से जमीन फट नहीं सकती, अकड़ के नहीं चलते, क्योंकि उन्हें मालूम है
कि वो जितना भी अकड़े वो पहाड़ों की बुलंदी को नहीं पहुंच सकते, लिहाजा उनके रवैये में आजजी और इनकिसारी होती है। तो इस तमहीद के बाद अब हम किताब शुरू करते हैं इंशाल्लाह, ताकि फिर इन अहादीस ही की रोशनी में हम अपना जायजा ले सकें। तो पहला चैप्टर है हुस्नुल खुलुक, उर्दू में कहते हैं हुस्न अखलाक और अंग्रेजी में गुड कैरेक्टर। قال الله تعالى وإنك لعلى خلق عظيم سورة القلم، अल्लाह सुबहान तआला फरमाते हैं और बेशक तुम अखलाक के बड़े मर्तबे पर हो। किससे खिताब है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि दुनिया में सबसे बुलंद और आला तरीन अखलाक के मालिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। लिहाजा अगर कोई शख्स ये चाहता हो कि उसका अखलाक अच्छा हो जाए, तो उसके लिए क्या जरूरी है? कि वो आपकी पैरवी करे, आपके उसवे हसना को देखे और आपके तरीकों के मुताबिक अपनी जिंदगी का तरीका तय करे। इसमें आप देखिए कि एक और आयत का हवाला भी दिया गया है कि आपका मामला लोगों के साथ कैसा मामला था, या आपका अखलाक किस चीज पर मबनी था। قال الله تعالى فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك آل عمران 159। अल्लाह ताला का इरशाद है कि ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अल्लाह की बड़ी रहमत है कि तुम इन लोगों के लिए बहुत नरम मिजाज वाकई हुए हो, वरना अगर कहीं तुम तुंद हो और संग दिल होते तो ये सब तुम्हारे गर्दों पे से छट जाते, सब भाग जाते। तो इससे क्या पता चलता है कि बेहतरीन अखलाक की अलामत क्या है? कि इंसान का किरदार और उसकी शख्सियत ऐसी हो कि लोग उसकी तरफ खींचते चले आए, ना कि भाग निकलें, खौफजदा हों। जैद बिन हारिसा का नाम तो आपने सुना होगा। कौन थे जैद बिन हारिसा? हारिसा के बेटे थे, कबीले कल्ब से ताल्लुक रखते थे। उनकी वालदा का नाम सौदा था, जैसे सादिया लिखते ना, इसे सौदा, जो कबीले तय की एक शाख से ताल्लुक रखती थी। जैद जब 8 साल के थे तो उस वक्त उनकी माँ उनको लेकर अपने मेके चली गई और वहां उन पर एक और कबीले ने हमला किया और जो कुछ इनके पास था, यानी इनके मेके वालों के पास, सब लूट के ले गए और उन लूट की चीजों में हजरत जैद भी थे। उसके बाद उन्होंने उन्हें उकास के मेले में जाके बेच दिया। उस जमाने में इंसान भी ऐसे ही बिका करते थे जैसे भेड़ बकरी। तो उनको हजरत हकीम बिन हिजाम ने खरीद लिया, जो हजरत खदीजा के भतीजे थे। वो इस बच्चे को मक्का ले आए और गुलाम की हैसियत से अपनी फुफी को तोहफतन दे दिया। जब हजरत खदीजा का निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने हजरत जैद हिबा कर दिए, यानी तोहफा में दे दिए। उस वक्त हजरत जैद की उम्र 15 साल थी, ओनली 15 ईयर्स। कुछ अरसे के बाद जैद के बाप को पता चला कि हमारा बेटा मक्का में है और फलां घराने के पास है, तो वो अपने भाई के साथ मक्का आए और आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले और कहा कि आप जो फिदिया लेना चाहें ले लें, हमारा बच्चा हमें वापस कर दें। और आप अंदाजा कर सकते हैं कि अपने बच्चे के लिए कोई शख्स कितना हरीस हो सकता है। आपने फरमाया कि मुझे कोई फिदिया नहीं चाहिए, आप बच्चे से बात कर लें, अगर बच्चा साथ जाना चाहे आप इसे ले जाएं। आपने जैद को बुलाया और कहा कि तुम इन्हें पहचानते हो? उन्होंने कहा कि हाँ, ये मेरे बाप हैं, ये मेरे चचा हैं, क्योंकि 8 साल का बच्चा सब जानता होता है। आपने फरमाया ये लोग तुम्हें ले जाना चाहते हैं, अगर तुम चाहो तो अपने घर वापस जा सकते हो अपने वालिद और चचा के साथ। तो जैद ने क्या जवाब दिया? मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा किसी दूसरी जगह। यह सुनकर बाप और चचा का क्या हाल हो सकता था? वो बहुत नाराज हुए, उन्होंने बुरा भला भी कहा कि तुम आजादी को छोड़कर गुलामी पसंद कर रहे हो, अपनों को छोड़कर गैरों के पास रहना चाहते हो। तो जैद ने क्या कहा कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जो खूबियां देखी हैं, मैंने आपके अंदर जो खूबियां देखी हैं, उनके बाद
मैं आप पर किसी और को तरजीह नहीं दे सकता, हत्ता कि अपने बाप और चचा को भी नहीं दे सकता। मैं आपके साथ नहीं जाना चाहता, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ही रहूंगा। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको आजाद करके अपना मुंह बोला बेटा बना लिया। और अगरचे ये वाकया नबुव्वत से पहले का है, लेकिन ये इस आयत की बेहतरीन तफसीर करता है कि आपका अखलाक क्या था, आप कैसे थे, कि जो एक अजनबी के लिए अपने माँ बाप से भी ज्यादा अजीज, वो क्या रवैया होगा, वो क्या अखलाक होगा, वो क्या तरीका होगा कि जिसकी वजह से वो आपको छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहते। आज हम अपने बच्चों से पूछें कि वो हमारे साथ कितना रहना चाहते हैं, वो हमारे बारे में क्या सोचते हैं, वो हमारे बारे में क्या कहते हैं, हम उनकी नजर में कैसे हैं। एक शख्स बाहर के लोगों की नजर में तो हीरो हो सकता है, उसके दोस्त अहबाब उसको चाहने वाले हो सकते हैं, वो हर एक की आंखों का तारा हो सकता है, लेकिन वो असल में क्या है, उसकी हकीकत क्या है, उसका अखलाक क्या है, इसका असल फैसला कौन करता है? उसके घर वाले, उसके करीब तरीन लोग, बच्चे, शौहर, या फिर बच्चों के लिए माँ बाप, कि इंसान उनकी नजर में क्या मकाम रखता है। तो इंशाल्लाह हम इस पर भी आइंदा एक्सरसाइज करेंगे कि हमारे बच्चे हमारे बारे में क्या कहते हैं। माँ बाप और बच्चों के दरमियान अल्लाह ने एक अजीब सी मोहब्बत रखी। ये रिश्ते ऐसे हैं कि एक दूसरे के साथ कुछ भी करें फिर उनके अंदर एक खून की कशिश होती, फिर जुड़ जाते हैं। लेकिन अपने बच्चों के बाद वो लोग जो करीब तरीन है, मसलन रिश्तेदारों के बच्चे, या हमारी मसलन बहू या भांजी भतीजी या और कोई भी शख्स जो हमारे साथ रहता हो, क्योंकि इंसान को जिंदगी में मुख्तलिफ लोगों का साथ होता है, हमारे साथ काम करने वाले, अगर हम किसी एक इदारे में काम कर रहे हैं, किसी स्कूल में काम कर रहे हैं, किसी वर्क प्लेस पर हैं, तो वो लोग हमारे बारे में क्या कहते हैं जिनके साथ हमारे दिन का एक बड़ा हिस्सा गुजरता है। मुख्तलिफ लोग जो कहीं भी इकट्ठे रहते हैं किसी भी वजह से, खा कोई हॉस्टल हो, खा कोई घर हो, खा कोई इदारा हो, वो आपस में एक दूसरे के बारे में क्या सोचते हैं। आपका असल मकाम वो नहीं जो आप अपने लिए खुद अपनी निगाहों में कायम किए हुए हैं। अपने आप को तो हर शख्स अच्छा ही कहता है, खुद को तो आप अच्छा ही समझेंगे, लेकिन आपके साथी क्या कहते हैं, आपके दोस्त क्या कहते हैं, आपके शौहर क्या कहते हैं, आपके बच्चे क्या कहते हैं, और अगर इनकी गवाही आपके हक में मुसबत हो गई तो इंशाल्लाह अल्लाह की निगाह में भी मकाम बन जाएगा। क्योंकि अल्लाह की निगाह में हम क्या है ये तो कल हमें पता चलेगा ना, आज नहीं पता चल सकता। हजरत जैद जो थे वो गुलाम थे, खून का रिश्ता नहीं था, लेकिन आज जिन घरों में मुलाजिम हैं, जहां जहां भी, वहां उनका मुलाजिमों के साथ क्या रवैया है, और मुलाजिम अपने मालिकों के बारे में क्या कहते हैं। तो हम सब के लिए एक टेस्ट है कि हम करीब तरीन लोगों के साथ कैसे हैं, क्योंकि यहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो खूबी बयान की गई है वो क्या है, अगर तुम तुंदखू होते, संग दिल होते, सख्त दिल होते, ये सब तुम्हारे आसपास से छट जाते, भाग जाते, तुम्हें छोड़ जाते। हदीस नंबर 1। अन अबी हुरैरा अन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال انما بعثت لأتمم صالح الاخلاق رواه البخاري في الادب المفرد। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक मैं अच्छे अखलाक की तकमील के लिए भेजा गया हूं। यानी आपकी आमद का मकसद क्या था कि खूबसूरत अखलाक को मुकम्मल कर दिया जाए, उसमें से कोई चीज भी बाकी ना रहे। गोया अच्छा अखलाक, आला अखलाक, और फिर अखलाक भी मुकम्मल अखलाक। दुनिया के मुख्तलिफ मजाहिब में, मुख्तलिफ अकवाम में, मुख्तलिफ लोगों के यहाँ अखलाक के बारे में
बहुत कुछ लिखा पढ़ा और कहा गया है, यानी बेसिक ह्यूमन एथिक्स पढ़े लिखे अनपढ़ लोगों, जाहिल आलिम, मशरिक मगरिब, हर एक के यहां उसका कुछ ना कुछ हिस्सा मिलता है। यानी कोई भी इंसान इस तसव्वुर से खाली नहीं है, लेकिन अधूरी बातें हैं। कहीं से भी कुछ पढ़ लीजिए, अगर अखलाक की एक जामे और मुकम्मल तस्वीर कहीं मिलती है तो वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी जिंदगी में और आपकी तालीमात में, क्योंकि आपको भेजा इसलिए गया कि आप अच्छे अखलाक की तकमील कर दें, कोई एक बात भी उसमें से ना रहे बाकी, पूरे का पूरा दे दें। क्योंकि आप देखिए कि कोई भी अच्छी से अच्छी तस्वीर अगर अधूरी हो तो कैसी लगती है? कोई भी तस्वीर, कोई भी चीज, कोई भी काम। मसलन आप अपना कमरा सजा रहे हैं और एक दीवार पे अभी पेंट नहीं हुआ या कोई एक चीज अभी नहीं है, तो आप किसी को दिखा रहे हैं तो सबसे पहले आप क्या करेंगे? आप बाकी देखिए, इसको ना देखिए, ये अभी एक चीज रह गई है, बाकी ये जल्द हो जाएगी। इसी तरह किसी भी चीज में कोई कमी रह जाए तो हम पहले कमी वाले हिस्से को बयान करने लगते हैं कि आप इसको छोड़ें, बाकी देखें। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में कुछ भी छुटा हुआ नहीं है, सब मुकम्मल है। लिहाजा जो अच्छे अखलाक की तकमील चाहता है उसके लिए क्या जरूरी है? कि वो आपके इल्म और आपके अखलाक और आपके तरीकों से इस्तेफादा करे। ये हदीस हम देखते हैं कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हों ने बयान की है। इंशाल्लाह जो इन अहादीस में रावी आएंगे उनमें से कुछ रुवात के बारे में भी आपको बताया जाएगा, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आपके सहाबा हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है, क्योंकि आपने उनके अखलाक की तरबियत की, वो आपके तरबियत याफ्ता हैं, आपकी प्रोडक्ट हैं। क्योंकि इंसान अपने बाद किससे पहचाना जाता है? अपने काम से, अपनी प्रोडक्ट से। कोई शख्स अपनी तहरीर के आईने में पहचाना जाता है, कोई अपनी शेर व शायरी के आईने में, कोई किसी और इन्वेंशन के आईने में, कि कौन क्या है, उसका काम क्या है, उसने तैयार क्या किया है। तो आइए देखते हैं कि वो लोग जो इल्म हुनर से आरी थे उन्हें आपने क्या दिया। आपका नाम दौरे जाहिलियत में अब्द शम्स था। अब्द शम्स का क्या माना होता है? शम्स का गुलाम। जब आप मुसलमान होने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए तो आपने नाम पूछा, अर्ज किया अब्द शम्स, फरमाया नहीं, आज से तुम्हारा नाम अब्दुर्रहमान है, रहमान का बंदा। अर्ज किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, आपका तजवीज करदा नाम मुझे ज्यादा पसंद है। यानी फौरन कबूल कर लिया। कुनियत अबू हुरैरा थी, यानी नाम अबू हुरैरा नहीं था, कुनियत थी। यानी आपको अबू हुरैरा से बुलाया जाता था, अबू हुरैरा कह के। वजह क्या थी कि बचपन में बिल्ली से बहुत खेलते थे तो उनके साथ ही उनको अबू हुरैरा, बिल्लियों के बाप, यानी लफ्जी माना ये बनता है, ये कहा करते। हुरैरा हिर से है, हिर बिल्ले को कहते हैं, और फिर हुरैरा यानी छोटा बिल्ली का बचूंगड़ा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी उनको प्यार से अबू हिर कहते थे। अबू हुरैरा की बजाय क्या कहते? अबू हिर। तो इनको भी अपने लिए अबू हुरैरा से ज्यादा अबू हिर कहना पसंद था। बहरहाल आप मशहूर अबू हुरैरा के नाम से हुए। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने तुफैल बिन अम्र दौसी की वसादत से इस्लाम कबूल किया था। ये दौस के कबीले से ताल्लुक रख। दौस कहां था? यमन में। हिजरत के 6 साल बाद तक वो अपने कबीले में ही रहे, आपके पास नहीं आ सके। फिर आपकी कौम का कबीला दौस का एक वफ्द आपके पास आया तो ये उस वफ्द में आपके पास आए और फिर वापस नहीं गए, और अपने आप को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए वक्फ कर दिया। हर वक्त दिन रात मस्जिद में रहते थे, और मस्जिद से मुराद यहां मस्जिद का वो हिस्सा जो सुफ्फा के नाम से मशहूर था, और अस्हाबे सुफ्फा में हजरत अबू हुरैरा भी शामिल थे। जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा रहे आपने शादी नहीं की। आपके साथ आपकी बूढ़ी वालदा भी थी। वालदा ने इस्लाम नहीं कबूल किया और वो हजरत अबू हुरैरा को भी बार बार इसी पे उकसाती कि तुम वापस अपने दीन में लौटो, और बहुत नाराज होती
और एक रोज तो इतना ज्यादा बुरा भला कहा अबू हुरैरा को इस्लाम लाने पर कि रोते हुए आपकी खिदमत में पहुंचे और आपसे अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी वालदा इस्लाम के बारे में, आपके बारे में बहुत बुरी बुरी बातें करती हैं, आप उनके लिए दुआ करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी वालदा के लिए दुआ की। अबू हुरैरा आपकी मजलिस से उठकर जब घर वापस गए तो पता चला कि वालदा गुस्ल ले रही। बहरहाल जब कपड़े वगैरह पहनकर सामने आई तो खुद ही पुकार उठती हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। हजरत अबू हुरैरा उसी वक्त उल्टे पांव वापस जाते हैं और आपको जाकर खुशखबरी सुनाते हैं और खुशी और एक जज्बात की शिद्दत के साथ रो रहे होते हैं। पहले रोते हुए निकले थे गम के साथ और अब रोते हुए निकले खुशी के साथ। हजरत अबू हुरैरा की एक खास खूबी और खसूसियत ये थी कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद चाहते थे, बहुत ज्यादा आपसे मोहब्बत करते थे और सिवाय इसके कि आप अपने घर में तशरीफ लाते किसी वक्त भी आपसे अलग नहीं होते थे कि मुसलसल आपसे सीखते थे। जब आप अपने घर तशरीफ ले जाते तो उस वक्त फिर वो मुजाकरा किया करते थे, जो कुछ सीखा होता था उसको दोहराते थे। अक्सर फरमाया करते थे कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर हसीन चेहरा किसी का भी नहीं देखा। और अबू हुरैरा के अक्सर अल्फाज ये हुआ करते थे, सब तारीफें अल्लाह के लिए जिसने अबू हुरैरा को इस्लाम कबूल करने की तौफीक दी, सब तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने अबू हुरैरा को कुरान मजीद का इल्म अता किया, सब तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने अबू हुरैरा को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी होने का शरफ बख्शा। यानी इन तीन बातों पर, अपने इस्लाम पर, कुरान के इल्म पर और आपके साथी बनने पर बार बार शुक्र किया करते थे। यानी उनका जैसे एक विर्द था ये कि इन नेमतों पर सबसे ज्यादा खुश होते और इसी वजह से आपके अंदर दीन का इल्म हासिल करने की एक धुन समाई हुई थी। हजरत जैद बिन साबित बयान करते हैं कि मैं, अबू हुरैरा और हमारे एक और साथी, तो बड़ा दिलचस्प वाक्य है, हम तीनों अल्लाह के हुजूर बैठ के दुआएं कर रहे थे। यानी तीनों साथी बैठे हुए थे, बातें करते करते दुआ मांगने लगे। अचानक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए और वो भी हमारे पास बैठ गए। यानी ये तीन दोस्त थे और आप भी आ गए। हम खामोश हो गए आपके अदब में। आपने फरमाया अपना काम जारी रखो, जो कर रहे थे करते रहो। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पहले उन दो साथियों ने अपनी अपनी दुआएं की, खूब अच्छी अच्छी चीजें मांगी। अब देखें कि सहाबा कराम मिलजुल के कैसी बातें करते थे और किस किस्म की उनकी गुफ्तगू होती थी। आखिरी बारी यानी तीसरी बारी जो थी वो हजरत अबू हुरैरा की थी। जब आपकी बारी आई तो कहते हैं, इलाही मैं तुझसे वही मांगता हूं जो मेरे इन दो साथियों ने मांगा और इससे जायद ये कि तू मुझे ऐसा इल्म दे जो कभी ना भूले, मुझे ऐसा इल्म दे जो कभी ना भूले। यानी जो कि इन्होंने मांगा मेरी भी वही दुआ है, वो सब भी मेरा, लेकिन उससे जायद मुझे ये अता कर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा तो दूसरे दो साथी कहते हैं, हम भी यही दुआ मांगते हैं जो अबू हुरैरा ने मांगी। तो आपने फरमाया, ये दौसी नौजवान तुमसे आगे निकल गया है। क्योंकि इंसान मांगता भी क्या है, जिसकी उसके दिल में तड़प होती है और शौक होता है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अल्लाह रसूल की मोहब्बत ने उनको क्या शौक दिए। हम सब भी दावा करते हैं कि हमें अल्लाह से मोहब्बत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, लेकिन उस मोहब्बत का नतीजा और खुलासा क्या है कि फिर हमारी दुआएं किस किस्म की। बहरहाल हजरत अबू हुरैरा ने इल्म के रास्ते में अपने मकसद के लिए फिर तकलीफें भी बहुत उठाई और सबसे बढ़कर भूख और प्यास, क्योंकि उनके पास कोई वक्त नहीं था किसी और काम का, ना कोई कारोबार और ना ही कोई और घर बार। लिहाजा अपने बारे में कहते हैं कि एक दिन भूख की वजह से मैं अपने पेट पे पत्थर बांधे हुए था और बाजुकत मेरे पेट में बल पड़ने लगते तो मैं किसी से कह नहीं सकता था कि मैं भूखा हूं, लेकिन मैं अपने साथियों से इस तरह बात करता हालांकि मुझे उस बात की जरूरत नहीं होती, ताकि वो मेरी कैफियत को समझे, यानी मेरी कैफियत पहचाने। इसे कुरान में आता है ना, तारिफ हुम बिसीमा हुम ला यसलून अन्नास इल्हाफा, तुम उन्हें उनके चेहरों से पहचानोगे, वो लोगों के पीछे पड़ के नहीं मांगा करते। कहते हैं कि मैं भूख से बेताब हो रहा था तो इतने में हजरत अबू बकर गुजरे। मैंने उनसे कुरान की एक आयत का मतलब पूछा तो वो बता के चल दिए, उन्होंने मेरी तरफ सही तरह देखा नहीं, उन्हें पता ही नहीं चला कि मैं क्या चाहता हूं। उमर गुजरे, उनसे मैंने पूछा, वो भी बता के चल दिए। इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे,
जब मैंने आपको बताया तो आपने पहचान ली मेरी कैफियत और कहा कि अबू हुरैरा। मैंने कहा लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया मेरे साथ चलो, यानी आपको पता चल गया कि अबू हुरैरा इस वक्त किस कैफियत में। कहा मेरे साथ चलो, साथ चल दिए। जब मैं घर दाखिल हुआ आपके साथ तो घर में दूध का सिर्फ एक प्याला था, तो मुझे कहते हैं कि जाओ असहाब सुफा को बुला लो। मैं परेशान हो गया कि एक प्याला सबका क्या बनाएगा, मैं तो खुद इतना भूखा हूं। खैर आपने सबको बुला के बिठा लिया और उस प्याले को कहा कि अबू हुरैरा सबको दो। अबू हुरैरा ने एक के बाद एक एक सबको घुमाया, फिर उसके बाद कहा अबू हुरैरा खुद पियो। सबको पिला के कहा अब तुम खुद पियो, और जब खुद पी रहे थे तो कहा कि अब बस। कहा नहीं और पियो, फिर मैंने पिया, फिर कहा और पियो, मैंने फिर पिया, फिर मैंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे ज्यादा नहीं पी सकता। फिर आपने खुद पिया, यानी सबको पिलाने के बाद फिर उसी प्याले से आपने खुद दूध पिया। उस वक्त वो जान गए कि वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई चीज में कितनी बरकत हो सकती है। बहरहाल हजरत अबू हुरैरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में तो इसी हाल में रहे, लेकिन आप सब जानते हैं कि जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का दौर आया तो उस वक्त हर तरफ इस्लामी फतूहात थी। इतना ज्यादा माल गनीमत मुसलमानों के पास आया कि हर शख्स खुशहाल हो गया, और हजरत अबू हुरैरा भी उन्हीं में शामिल थे। क्योंकि जो कुछ मदीना आता वो तकसीम होता था सहाबा कराम पर, और जब आपके पास माल आया तो फिर आपने शादी की और उसके बाद आपने घर का साजो सामान वगैरह लिया। आप अक्सर कहा करते थे मैंने यतीमी की हालत में परवरिश पाई। अपने बारे में क्या कहते? मैंने यतीमी की हालत में परवरिश पाई, मिस्कीनी की हालत में हिजरत की, यानी मेरे पास कुछ नहीं था। एक खातून के मुलाजिम थे जो सिर्फ दो वक्त की रोटी देती थी, कोई पैसा वैसा नहीं, सिर्फ दो वक्त का खाना देती थी, जिसका नाम बुसरा बिनते गजवान था। और काम क्या था इनका, ड्यूटी क्या थी कि जब वो लोग सफर पे जाते तो ये उनका सामान उठाते, चीजें उठाते, उनकी सवारियों को हांकते। और फिर जब इल्म हासिल किया और इनको माल गनीमत वगैरह में से हिस्सा मिला, इतने मालदार हुए कि उसी औरत से शादी की। वो औरत जो आपकी मालिक थी, आज आप उसके शौहर थे। ये है इल्म की वो दौलत जो इंसान को हर चीज से बड़ा मकाम देती है। माल और दौलत की कोई हैसियत नहीं होती, वो तो आने जाने वाली चीज है। असल चीज इंसान का इल्म है, किरदार है, अखलाक है। बहरहाल उसके बाद इनको गवर्नर बनाया गया, यानी सिर्फ ये नहीं था कि सीखने सिखाने वाले थे बल्कि बहुत बड़ा मनसब इनको अता किया गया। लेकिन शादी होने के बाद भी, गवर्नर बनने के बाद भी, माल और दौलत आने के बाद भी इल्म सीखने और सिखाने का शौक नहीं गया। इसके साथ साथ इबादत भी बहुत जौक और शौक से करते, रात के एक हिस्से में खुद इबादत करते, फिर खुद सो जाते बीवी को उठा देते, फिर वो इबादत करती वो सो जाती बेटी को उठा देते। यानी जहां एक तरफ इल्म से ताल्लुक था वहां दूसरी तरफ अल्लाह की इबादत भी इनकी जिंदगी का हिस्सा थी। फिर इसी तरह अपनी वालदा के साथ इनका जो सलूक था, इसमें भी आप देखेंगे कि उसने अखलाक के नमूने, आप देखिए माँ के साथ सलूक, हम सब देखें कभी हमने अपनी माँ के साथ ऐसा रवैया किया। जिंदगी भर माँ के फरमा बरदार और खिदमत गुजार रहे, जब घर से बाहर जाते तो माँ के दरवाजे पे आके खड़े हो जाते, सलाम करते, माँ जवाब देती, फरमाते अम्मा जान अल्लाह आप पर उसी तरह नवाजिशात की बरखा बरसाए, अल्लाह आपके ऊपर रहमतों की बारिश करे जिस तरह आपने बचपन में मेरी परवरिश की। वो जवाब में कहती अल्लाह तुम पे अपनी रहमतें करे जिस तरह तुम बुढ़ापे में मेरी खिदमत कर रहे हो। और फिर उसके बाद वो घर से निकलते, ये उनका रोजाना का मामूल था। हम में से कितने लोग अपने माँ बाप के कदरदान हैं और उनको कभी मुंह भर के, मुंह से बोल के या लिख के या किसी भी तरह ये कहने की जरूरत करें कि अल्लाह आप पर रहमतें करे कि आपने मेरी परवरिश की और मेरी तालीम और तरबियत की। तो अच्छा अखलाक क्या है? सबसे पहले शुक्रगुजार होना। किसका शुक्रगुजार होना? जिन्होंने हम पर सबसे ज्यादा एहसान किया हो। उनके आम जुमले क्या होते थे? अल्लाह का शुक्र जिसने मुझे इस्लाम दिया, अल्लाह का शुक्र जिसने कुरान दिया, अल्लाह का शुक्र जिसने हुजूर का साथी बनाया। और फिर अनिश्कुरली वली वालिदैक,
मैं अपने वालदा का शुक्रगुजार कि जिसने मेरी बचपन में तरबियत की। हालांकि आप जानते हैं कि वालदा कौन थी, जो इनकी सबसे बड़ी दुश्मन थी इस्लाम कबूल करने पर, और इतना बुरा भला कहती कि रो पड़ते कि यार अब ये क्या हो रहा है। एक तरफ माँ से मोहब्बत है और दूसरी तरफ उनके कुफर से परेशान है, लेकिन इसके बावजूद उनकी खिदमत और उनके साथ शुक्रगुजारी के जो अल्फाज हैं वो आपका मामूल है, सलाम और उसके साथ शुक्रगुजारी और फिर घर से निकलना। और यही तलकीन वो दूसरों को भी करते थे। एक रोज कहीं जा रहे थे तो रास्ते में आपने देखा कि दो लोग जा रहे, तो एक से पूछा कि ये दूसरे कौन है, कहा कि मेरे वालिद हैं। कहने लगे कि कभी इनका नाम नहीं बुलाना, कभी इनके आगे नहीं चलना, कभी इनसे पहले नहीं बैठना। ये है मैनर्स माँ बाप के साथ। बाप हैं, नाम से नहीं बुलाना, और क्या नहीं करना, इनसे पहले नहीं बैठना, वो बैठे तो बैठना। यही इस्लाम के अखलाक और आदाब यही है, बचपन में यही हमें सिखाया गया है। लेकिन खासतौर पर मगरबी माशरे में हमारे बच्चे जहां पल बढ़ रहे हैं या जो कुछ पढ़ सीख रहे हैं, वहां ये अखलाक और मैनर्स आजादी के नाम पर और तालीम के नाम पर सब खत्म हो गए। और फिर आप देखें कि जब मरजुल मौत यानी वफात हुई तो उस वक्त रो रहे थे, जारो कतार रो रहे थे। पूछा गया आप क्यों रो रहे हैं, कहने लगे मैं तुम्हारी इस दुनिया पे आंसू नहीं बहाता कि मैं दुनिया छोड़ के जा रहा हूं और इतना कुछ है मेरे पास और इतने ओहदे और सब। मैं रोता हूं कि सफर बहुत लंबा है, अगली मंजिल बहुत तवील है, ज्यादा राह बहुत थोड़ा है। ये उम्मत का वह शख्स है जिसने सबसे ज्यादा अहादीस रिवायत की है, कहता है ज्यादा राह बहुत थोड़ा है। और ये सारी अहादीसों ने जबानी याद थी, ऐसा नहीं था कि सिर्फ देख देख के कहीं से पढ़ के सुना रहे थे, सब हिफ्स थी जो उनके सीने में साथ जा रही थी। किताबें तो नहीं साथ जाती ना, वो जाता है जो हमारे अमल में हो और हमारे सीने में हो। और कहते हैं कि ज्यादा राह बहुत थोड़ा है, मैं उस रास्ते पे खड़ा हूं जो मुझे या जन्नत में ले जाएगा या जहन्नम में ले जाएगा, मैं नहीं जानता मेरा अंजाम क्या होगा। फिर दुआ की, या अल्लाह मुझे तेरी मुलाकात का शौक है, तेरी मुलाकात मुझे महबूब है, तू भी मेरी मुलाकात को महबूब समझ और मुझे जल्द अपने से मिला। और थोड़ी ही देर गुजरी थी कि आपकी वफात हो गई। ये हैं वो हजरत अबू हुरैरा जिनका नाम आप मुख्तलिफ अहादीस में सुनते रहेंगे। सबसे ज्यादा अहादीस की रिवायत में जिसका जिक्र आता है वो अबू हुरैरा ही हैं। वो रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अच्छे अखलाक की तकमील के लिए भेजा गया हूं। हदीस नंबर 2, عن انس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم احسن الناس خلقا رواه مسلم كتاب الفضائل। سيدنا انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ اچھے اخلاق کے مالک تھے۔ اور اسے سمجھنے کے لیے پھر یاد کیجئے کیا زید بن حارثہ کا آپ سے تعلق، آپ کے اچھے اخلاق کی گواہی۔ عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكمل المؤمنين ايمانا احسنهم خلقا رواه ابي داود كتاب السنه۔ سيدنا ابو هريره رضي الله عنه سے روایت ہے کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا اكمل المؤمنين، اكمل کامل کی اسم تفضیل، سب سے زیادہ کامل، سب سے زیادہ مکمل، ایمانا ایمان میں कौन है؟ अहसनहुम जो सबसे अच्छे हैं، खुलुकन अखलाक में، यानी सबसे ज्यादा ईमान उनका मुकम्मल है जिनका अखलाक सबसे अच्छा है। तो इससे क्या पता चलता है، क्या समझ में आता है؟ कि ईमान की तकमील भी अखलाक की तकमील से होती है और अखलाक की खूबसूरती से होती है۔ انا بالدرداء قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من شيء يوضع في الميزان أثقل من حسن الخلق وإن صاحب حسن الخلق لا يبلغ به درجة صاحب الصوم والصلاة رواه الترمذي كتاب البر والصلة۔ أنا بالدرداء أبو الدرداء رضي الله عنه سے روایت ہے، قال کہتے ہیں سمعت رسول الله
मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, यकूलु आप फरमाते हैं, मा मिन शैइन नहीं कोई भी चीज, युदाउ जो रखी जाएगी, वदा यदाउ से युदा मजहूल है, फिल मीजानी मीजान में, अथकलु ज्यादा वजनी सकील, मिन हुस्नुल खुलक हुस्नुल खुलक से अच्छे अखलाक से, व इन साहिब हुस्नुल खुलक व इन, और बेशक साहिबा साथी हुस्नुल खुलक अच्छे अखलाक वाला, लयबलुगु अलबत्ता पहुंच जाता है, बलग यबलुगु बुलूग पहुंचना, बालिग होना इसी से है यानी एक सर्टन एज को पहुंचना, बिही साथिस के किसके, हुस्न खुलक के अच्छे अखलाक के, अच्छे अखलाक के जरिए पहुंच जाता है एक इंसान कहां, दरजता दर्जे को, किसके, साहिब सौम व सलाती रोजे और नमाज वाले के, यानी एक शख्स जो सारी रात नमाज पढ़े और हर रोज रोजा रखे तो जितना सवाब वो पा सकता है इतना सवाब किसको मिल जाता है, अच्छे अखलाक वाले को, अगरचे वो सारी रात नमाज ना भी पढ़ सके और हर रोज रोजा ना भी रख सके। तो सैयदना अबू दरदा रजी अल्लाह अन्हु की रिवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, यानी ये उन्होंने बराह रास्त आपसे सुनी थी बात कि मीजान में, और मीजान से मुराद क्या है, क़यामत के दिन इंसान का नाम अमाल जहां तोला जाएगा उसमें जो नेकी सबसे ज्यादा वजनी होगी वो हुस्ने अखलाक होगा, यानी बाकी चीजों का भी वजन है लेकिन सबसे भारी बाट और सबसे भारी तोल जो बाहर देखने में छोटा सा भी हो लेकिन जो ही वो रखा जाएगा तो मीजान झुक जाएगा। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हुस्ने खुलुक की हमारी जिंदगी में किस कदर अहमियत है। और फिर यह है कि इबादात का दर्जा जो है वो अपनी जगह है लेकिन अगर कोई फराइज के बाद अच्छा अखलाक और अच्छा मामला रखता है तो वो नवाफिल अदा करने से भी ज्यादा इंसान को अल्लाह के करीब कर देता है। अगली हदीस है, अन अबी हुरैरा قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خصلتان لا تجتمعان في منافق حسن صمت ولا فقه في الدين رواه الترمذي كتاب العلم। अबू हुरैरा رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خصلتان دو خصلتیں دو عادتیں اخلاق کی دو باتیں لا تجتمعان نہیں جمع ہو سکتی فی منافق کسی منافق میں کسی منافق میں یہ دو باتیں ہو ہی نہیں سکتی حسن سمت اچھی چال چلن اچھا معاملہ اچھا رویہ اچھا اخلاق ولا فقہ فی الدین اور نہ دین کی سمجھ یعنی منافق کے اندر دو چیزیں نہیں ہوتی نہ اچھا اخلاق ہوتا ہے بات کرتا ہے تو بدتمیزی سے معاملہ کرتا ہے تو بد اخلاقی سے اور دوسری چیز جو اس میں نہیں ہوتی وہ دین کی سمجھ یعنی دنیا میں خوب سمجھدار ہے لیکن دین کی بات اس کی سمجھ میں نہیں آتی اس کے اندر نہیں اترتی اور اس کے برعکس ایک اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ سے پوچھا گیا اسامہ بن شریک کی روایت ہے قالوا یا رسول اللہ ما خیر ما اوتی الناس وہ کون سی بھلائی ہے جو سب سے زیادہ بہتر ہے جو لوگوں کو دی گئی یعنی لوگوں کو سب سے اچھی چیز کیا ملی ہے یعنی انسان کو کیا کچھ ملتا ہے ایک انسان کے پاس مال دولت اولاد گھر بار کاروبار علم ڈگریاں معلوم نہیں کیا کیا چیزیں انسان نے اکٹھی کی ہوتی ہیں لیکن ان سب کے اندر سے سب سے بہترین چیز کیا ہے کہ جو انسان کو مل جاتی تو آپ نے فرمایا اِنَّ النَّاسَ لَمْ يُعْتَوْ شَيْئًا خَيْرًا مِّنْ خُلُقٍ حَسَن کہ انسانوں کو اچھے اخلاق سے بڑھ کر کوئی بھی چیز اچھی نہیں ملی یعنی سب سے زیادہ بہترین چیز اگر کسی کو ملی ہے تو وہ کیا ہے اچھا اخلاق یعنی منافق کو اچھا اخلاق نہیں ملتا اور مومن کو ملنے والی چیزوں میں سب سے بہترین چیز اچھا اخلاق ہے تو گویا خوش قسمت ہے وہ شخص جس کی عادتیں اچھی ہیں۔ اگلی حدیث عن ابی ذر قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئه الحسنه تمحها وخالق الناس بخلق حسن۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے قال لی کہا مجھ سے کس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا
اتَّقِ اللَّهَ حَيْثُ مَا كُنْتَ, अल्लाह से डरो जहां भी तुम हो, कहीं भी तुम हो अल्लाह ही से डरो। وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ, और पीछे ले आओ बुराई के, अल्हसना तो भलाई को, तमहुहा वो उसको मिटा देगी, खा ज़ाती जिंदगी में हो खा किसी इंसान के साथ हो। وَخَالِقِ النَّاسَ, और मामला करो लोगों से, بِخُلُقٍ حَسَن, अच्छे अखलाक के साथ। रवाहु तिर्मिदी किताबुल बिर्र वस्सिलती, इसका रवा तर्जमा अबू जर रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, तू जहां कहीं भी हो अल्लाह से डर और बुराई के पीछे नेकी कर, नेकी बुराई को मिटा देगी और लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आओ। तीन चीजें इस हदीस में बयान हुई। पहली चीज तो बुनियाद है अच्छे अखलाक की, क्या? जहां हो अल्लाह से डरो। तो इसका मतलब यह कि इंसान कहीं भी हो लोगों के साथ अच्छा मामला ही करे। और दूसरी चीज, अगर बुराई हो जाए तो अच्छा कर लो, बुराई खत्म हो जाएगी। अब आप देखें कि अच्छा अखलाक फिर किससे मिलकर बनता है। नंबर एक, अल्लाह का डर, कि बंदा बंदों से ज्यादा अल्लाह से डरने वाला हो, कि मैं जहां भी हूं वो मुझे देख रहा है। क्योंकि जब तक हम बंदों की वजह से अच्छे बनते हैं तो वो सिर्फ सामने सामने बनते हैं। तो अच्छा अखलाक किसी जुज़वी चीज का नाम नहीं कि किसी एक जगह आप अच्छे हैं और दूसरी जगह आप बदतरीन है। अच्छा अखलाक उसी का जो हर जगह ही अच्छा है, चाहे लोगों के सामने चाहे उनके पीठ पीछे। बाज़ लोगों को आपने देखा होगा कि सामने तो बहुत अच्छी तरह मिलते हैं लेकिन पीछे से आपकी जड़ें काटते हैं, आपके बारे में इंतहाई बुरी बातें करते हैं। तो ये तो अच्छे अखलाक में नहीं है शामिल। अच्छा अखलाक क्या है? सामने भी और पीछे भी, हर जगह आप अच्छे ही हो। और ये कब हो सकता है? जब आपके ऊपर किसकी निगरानी हो? सिर्फ अल्लाह की निगरानी। अल्लाह की निगरानी होगी तो आप हर जगह ही अच्छे हो जाएंगे। तन्हाई में भी अच्छे हैं, घर में भी अच्छे हैं, बाहर भी अच्छे हैं, दुकान पे भी अच्छे हैं, कहीं चले जाएं दुनिया में आप अच्छे ही हैं। हाँ, आप किसी जहाज में या गाड़ी में हैं या आप दफ्तर में हैं, कहीं भी हैं आप अच्छे हैं। लेकिन ये जब हो सकता है? जब लोगों के अंदर अल्लाह का डर। दूसरी बात यह कि हम इंसान हैं, हमसे गलतियां होती, कोताहियां होती, हम नियत करते हैं, हम इरादा करते हैं, फिर गलती हो जाती, फिर भूल हो जाती। इसका इलाज बता दिया गया कि मायूस ना हो। अगर हम ये कहें हम तो अच्छे हो ही नहीं सकते और ये मेरे लिए तो बिल्कुल ही नामुमकिन है, तो ये चीज हमें अपनी जिंदगी से निकालनी होगी कि हो नहीं सकता, सब कुछ हो सकता। हाँ, अगर अच्छा नहीं हुआ, बुरा हुआ तो क्या करो? अच्छा कर लो। मसलन आपसे कोई गलती हो गई तो आप क्या करो? बैठे रहो, दोबारा ना करो, उसके बाद कोई नेकी कर लो, गलती होगी तौबा कर लो, कोई अच्छा काम कर लो, सदका खैरात कर लो। इसी तरह अगर किसी के साथ बुरा हो गया, किसी से झड़प हो गई, किसी से लड़ाई हो गई, किसी के साथ ज्यादती हो गई, तो अब क्या करो? अच्छा कर लो। तो क्या होगा? पिछली चीज मिट जाएगी। यानी आपके हाथ में, आपके इख्तियार में, आप चाहें तो अच्छा कर लें। और फिर उसके बाद तीसरी चीज क्या है? वो खालिक नास बिखुलुक हसन, लोगों के साथ अच्छे अखलाक का बर्ताव। तो गोया अल्लाह के साथ सच्चे हो, अल्लाह से डरे, अपने साथ सच्चे हो कि गलती हो तो आपको खुद पता होता है मैंने गलत किया है, चाहे सारी दुनिया भी कहना नहीं आपने गलत नहीं किया। बाज़ वक़्त ऐसा होता है ना, हम को गलत कर बैठते हैं, फिर हमें परेशानी होती है, फिर हम किसी से पूछते हैं अच्छा तुम मुझे बताओ मैंने ठीक किया कि नहीं किया। हमें सारे कैसे करते हैं ना, अच्छा मैं ठीक थी या गलत थी? अगर कोई आपको कहे नहीं बिल्कुल तुम ठीक थी, तुमने बहुत अच्छा किया, फिर भी आपको पता होता है कि आपने अच्छा नहीं किया, तो अपने जमीर से पूछे कि मैंने अच्छा किया या नहीं किया। अगर आपको पता चल जाए मैंने नहीं किया अच्छा, तो सब तसल्ली दे तो भी तसल्ली ना करें, तो अब इस्तगफार करके, अच्छा करके, अपने साथ सच्चे होके अपनी इसलाह कर लें। और तीसरा ये कि लोगों के साथ सच्चे हो जाएं। तो ये है बेहतरीन अखलाक, अल्लाह के साथ सच्चे, अपने साथ सच्चे और लोगों के साथ सच्चे। ये है जामे अखलाक। ये जो हम इस वक्त पढ़ रहे हैं, अगरचे हम हदीसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं और आपकी हिकमत से इस्तेफादा कर रहे हैं, लेकिन असल प्रोग्राम क्या है कि ये चीजें हमारे अंदर आ जाएं, क्योंकि इसी में फायदा है। इंसान की दुनियावी खूबसूरती भी इसी में है और जन्नत में भी सिर्फ अच्छे अखलाक वाली जाएंगे। क्यों? इसलिए कि जन्नत की हर चीज खूबसूरत है, हर चीज। उसके आप देखिए डिस्क्रिप्शन पढ़िए अगर जन्नत की,
उसकी दीवारों की, उसके फर्श की, उसकी छत की, उसकी खिड़कियों की, उसकी कोई चीज जन्नत में बदसूरत नहीं है। तो याद रखिए, जन्नत में सिर्फ खूबसूरत लोग बसाए जाएंगे, और खूबसूरत से मुराद सिर्फ शक्ल नहीं, वो तो शक्ल अल्लाह हर एक की अच्छी कर देगा वहां। असल खूबसूरती अखलाक की खूबसूरती। जन्नत खूबसूरत लोगों के लिए बनी है, वहां खूबसूरत लोग बसाए जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि जन्नत के अहल बने तो फिर खूबसूरत बनना होगा। और याद रखिए कि हमारा जो अपेरेंस है ना, हमारी जो शक्लो सूरत है, ये हमारी रूह की तस्वीर है। हम अपने चेहरों से क्या नजर आते हैं? जो हम अंदर होते हैं। अच्छे अखलाक में भी अल्लाह का डर होगा तो खुद ब खुद आते संवर जाएंगी, अच्छा मामला होने लगेगा लोगों से। हा? और वो अंदर खूबसूरत होगा तो ही मामला खूबसूरत होगा, और मामला खूबसूरत होगा तो ही अल्लाह ताला की उस जन्नत के अहल करार पाएंगे। और अगर यहां लड़ाके झगड़ालू, गीबत करने वाले, ताने देने वाले, ऐब चुनने वाले, दूसरों के दरमियान फूट डलवाने वाले और बदअखलाक लोग, चुगलखोर लोग जन्नत में जाने के अहल नहीं। क्यों कहा गया? रिश्तों को काटने वाले जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते, चुगलखोर जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते, फसादियों के लिए जन्नत नहीं है। तो हमारे लिए ये एक चैलेंज है, ये ऐसा नहीं है कि एक ऑप्शनल चीज है, ये इबादत है। अच्छा अखलाक क्या है? इबादत, और इबादत का भी आला तरीन दर्जा, जिसमें इंसान नफली इबादत से भी ज्यादा वजनी नेकी कमा लेता है अच्छे अखलाक के जरिए। और इसमें आप देखिए कि पिछले हफ्ते आपको एक असाइनमेंट दी गई थी, होमवर्क दिया गया था, मैंने आपसे ये भी रिक्वेस्ट की थी कि सब लोग एक डायरी बना लें और वो डायरी साथ लाया करें, ताकि यहीं बैठ के हम आपसे कुछ चीजें करने को कहेंगे तो साथ साथ उसी में ही आप लिखें। तो अब आप देखिए कि आपको जो काम दिया गया था वो क्या था, कि आप कम अज कम तीन चीजें ऐसी लिखें जो आपके फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस में आई हो, जो आपको किसी की अच्छी ना लगी हो। और आप सबसे ये मैंने अर्ज किया था कि आप अपनी डायरियों में उनको नोट करें। अगली बात यह है कि आपका उस मौके पर इंस्टेंट रिएक्शन क्या था, आपने क्या किया? उसने तो आपको हर्ट किया, उसने तो अच्छा नहीं किया। वो जो उसने किया था वो तो उसका अखलाक था, मगर आपने उस वक्त क्या किया? अल्हम्दुलिल्लाह, जो आपकी क्लास की यहाँ की फीडबैक थी उसके काफी चीजों को मैंने कुछ पढ़वा के सुना है, कुछ देखा है, पढ़ा है, और ओवरऑल बहुत मैंने उसको एंजॉय किया है। एक मुझे बहुत खुशी ये हुई कि आपने लिखा और आपने दिल के हाल बयान किए और आपने अपने गमों को शेयर किया। जब कोई हर्ट करता है तो फिर इंसान को समझ नहीं आती कि मैं किससे कहूं, क्योंकि दिल जब दुखी होता है तो दिल चाहता है किसी को सुनाए सुनाए, तो फिर डर लगता है गीबत ना हो और बात बढ़ जाएगी, सब्र कर लें। लेकिन सब्र करने के साथ इलाज भी चाहते हैं, सोल्यूशन भी होना चाहिए। तो बहरहाल बहुत अच्छा किया आपने जो भी लिखा। और अब यह है कि नेक्स्ट वीक भी आप यही करेंगे, जो आपको किसी में अच्छा नहीं लगा वो आप लिखेंगे, बेशक नाम नहीं लिखे, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो किसी और के हाथ डायरी लगे और ये इसलाह का प्रोग्राम अधूरा ही ना रह जाए। तो जो चीज आपको किसी की अच्छी नहीं लगी, अगला क्या है, उस खराबी को देखकर, उसकी बदतमीजी को देखकर, बद अखलाकी को देखकर मेरा रिएक्शन क्या था। एक तो लिखने से आप खुद भी एनालाइज करने लगेंगे कि ये मैं क्या लिख रही हूं, और लिखते वक्त आपको अपना भी ख्याल आएगा कि कहीं मैं खुद भी तो ये नहीं करती, अगर किसी की बात मुझे हर्ट कर रही है तो मेरी भी तो किसी को कर सकती है। लेकिन करना यह है कि हमें अपना इंस्टेंट रिएक्शन देखना है कि हमने उस वक्त क्या किया, क्योंकि हमें दरअसल अपनी इसलाह करनी है। इस डायरी का या इस एक्सरसाइज का या इस होमवर्क का मकसद लोगों के ऐब चुनना नहीं है, लोगों के ऊपर उंगलियां उठाना नहीं है, लोगों की खराबियां पॉइंट आउट करना नहीं है, इससे मुराद भी अपनी इसलाह है। जब आप लिखेंगे उसके बाद देखेंगे कि मैंने क्या किया, फिर अपने अमल को इवेल्युएट करेंगे, वो लिखेंगे आगे कि मेरा फौरी रिएक्शन क्या था। उसके तीन दर्जे हैं। नंबर एक, जो दूसरे ने किया क्या मैंने भी वही किया, ऐसे को तैसा किया, या उसके जवाब में अच्छा किया। किसी ने आपको बहुत सख्त बात सुनाई, आपने क्या किया, वैसी सुना दी, अदला बदला हो गया,
हक है आपको सुना सकते हैं, एक के बदले में एक कर सकते हैं, उससे भी बुरा किया, एक की दो लगाई, या यह है कि अच्छा किया। यानी तीन ऑप्शंस है आपके पास, जैसा उसने किया मैंने भी वैसा ही किया, नंबर दो उससे भी बुरा किया, जो उसने किया मैंने उससे दुगना किया, ये पॉसिबिलिटी है, करके याद आता है हमें कि ओहो फिसल गए थे। और तीसरा क्या है कि जिसने बुरा किया मैंने उस वक्त या तो सब्र किया या आसान तरीके से जवाब दिया, यानी मेरा रवैया क्या था। अब आप अपने आप को खुद मार्क कर दें, आपका अखलाक क्या है, ये दूसरों के आईने में खुद को देखना है, क्योंकि दो तरफा मामला है ना, कि ठीक है दूसरा तो है ही खराब लेकिन मैं क्या हूं, मुझे तो अपने बारे में सोचना है। और अगर मैं अच्छी हूं तो इंशाल्लाह दूसरे भी अच्छे हो जाएंगे। बहुत सी चीजें इंसान अपने अखलाक से सिखाता है, ठीक है। अब आप देखिए कि दो चीजें होती हैं, एक होता है किसी काम या बात या मामले का आपकी तरफ से आगाज, मसलन आप अपने घर में एक माँ की हैसियत से या बड़ी बहन की हैसियत से अपने से छोटों से क्या मामला करती, हुक्म देती, या अपने साथियों से क्या मामला करते। जब आप बात करते हैं हाकमाना अंदाज होता है या फिर सजेस्टिव होता है कि आप मशवरा देने के अंदाज में, क्योंकि फिरौन के पास जब मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को भेजा गया तो क्या कहा गया था, قُلْ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا, नरम बात करना, और फिर فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّى, ये नहीं कहा था कि फिरौन तुम सीधे हो जाओ, मैं अल्लाह का रसूल हूं और मुझे अल्लाह ने इतनी ताकत दी है, देखो तो सही मेरा असाब क्या बनेगा और देखो कि मेरे पास कैसे बड़ी बड़ी ताकत है, कोई धौंस नहीं जमाई। इतनी ताकत के बावजूद भी कि वो असा जो सांप बन जाता था वो तो उसी वक्त बदला ले सकते थे कि फौरन ही असा फेंकते और सबको वो डरा के रख देता और सब चुप हो जाते, लेकिन उन्होंने ऐसा कोई हथियार इख्तियार नहीं किया, बल्कि क्या कहा गया था, फकुल हल्ला का इलान तजक्का, सवालिया अंदाज था, क्या आप चाहते हैं कि मैं आपको ऐसी बात बताऊं जिससे आपका तजकिया हो, क्या आप तजकिया अख्तियार करना चाहेंगे। यह है उस हुक्म पर अमल का तरीका, एक है किसी से काम कराना धौंस जमा के, दूसरा यह है रूखे पी के अंदाज से, और तीसरा यह है कि एक अच्छे अंदाज से। तो जब आप किसी से मामला करते हैं तो आप अपने गुफ्तगू में देखिए कि किसी को कोई बात कहते हैं तो क्या कहते हैं, किस तरह कहते हैं। दूसरा यह है कि जब कोई आपके साथ बुरा करता है, क्योंकि जब कोई हमारे साथ अच्छा करता है तो हम जवाब में क्या करते हैं, अच्छा कर देते हैं, नहीं करता तो हम भी वैसे ही हो जाते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोगों के ताबे ना बनो, ये ना कहो कि लोग अच्छा करेंगे तो हम भी अच्छा करेंगे और अगर बुरा करेंगे तो हम भी बुरा करेंगे, बल्कि क्या कहो, अगर वो हमारे साथ अच्छा करेंगे तो भी अच्छा करेंगे और अगर वो बुरा करेंगे तो भी अच्छा करेंगे। ये है मैयार। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।